I hope you all are fit and fine. So let's start our English class. So students, in our previous video we have learned phonic sound of E. लास्ट वीडियो में हमने क्या पढ़ा था बेटा? phonic sound of E के बारे में पढ़ा था. I hope कि आपने उसकी रीडिंग की है तो आपको अच्छे से समझ में आ गया कि phonic sound of E के वर्ड कौन कौन से होते हैं. तो आज बेटा हम उसी की एक्सरसाइज करेंगे जो आपकी बुक में पेज नंबर 15 पर है. टू एक्सरसाइज दी हुई है, उसमें से मैं आपको वन कंप्लीट करवा देती हूँ. ठीक है, तो देखिए इसमें फर्स्ट एक्सरसाइज देखिए, आप देख रहे हैं बोर्ड पर. क्वेश्चन क्या है एक्सरसाइज का? लुक एट द पिक्चर्स एंड फिल इन द ब्लैंक्स विथ वोवल ई. तो इन पिक्चर्स को आप ध्यान से देखिए, फिर इसमें वोवल ई फिल करना है. ठीक है, तो फर्स्ट पिक्चर में देखिए किसकी पिक्चर शो हो रही है आपको? पेन. और पेन में लास्ट वीडियो में आपको बताया था पेन की स्पेलिंग. तो नीचे देखिए पी डैश एन. तो यहाँ क्या फिल करेंगे हम बेटा? क्यों कौन साउंड पढ़ रहे हैं हम? ई साउंड पढ़ रहे हैं. तो यहाँ क्या फिल करेंगे? ई. तो स्पेलिंग क्या हो जाएगी आपकी? पी ई एन, पेन. ओके, नेक्स्ट में देखिए किसकी पिक्चर शो हो रही है आपको? यस, नेस्ट. और नीचे क्या? एन ब्लैंक है फिर एस टी. तो नेक्स्ट की स्पेलिंग क्या होती है? इसमें भी क्या फिल करेंगे? ई. तो स्पेलिंग क्या बन जाएगी? एन ई एस टी, नेस्ट. ओके, नेक्स्ट में देखिए किसकी पिक्चर है? की. तो की नीचे देखिए के डैश वाई. तो इसमें क्या फिल करेंगे? कौन सा वोवल है आएगा? ई. की. ई साउंड ही आ रहा है, ई वोवल फिल करेंगे तो स्पेलिंग बन जाएगी के ई वाई, की. ओके, लास्ट में देखिए किसकी पिक्चर है? इसको क्या बोलते हैं बेटा? केब. तो नीचे देखिए के डैश जी. तो इसमें क्या फिल करेंगे? ई. तो स्पेलिंग क्या बन जाएगी? के ई जी, के. ओके, अब नीचे आइए किसकी पिक्चर शो हो रही है? सबको पता है इसका. तो टन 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 सब जाते हैं मॉर्निंग में जब भगवान जी की आप पूजा करते हैं तब. क्या है ये? बेड. और इसकी स्पेलिंग देखिए बी ब्लैंक है फिर एल एल. इसमें क्या फिल करेंगे? ई. कौन सा वोवल आएगा? ई वोवल. तो यहाँ स्पेलिंग क्या बन जाएगी? बी ई एल एल, बेड. ओके, नेक्स्ट में देखिए सबको पता है ये तो आपको, क्योंकि आपने पढ़ा भी है, मैंने स्पेलिंग में करवाया भी है. एच फॉर हैंड. तो एच डैश एन है ना, तो यहाँ क्या फिल करेंगे? ई. तो स्पेलिंग क्या बन जाएगी? एच ई एन, हैंड. फिर नेक्स्ट में देखिए ये एक ट्रांसपोर्ट है, तो इसमें इसकी स्पेलिंग क्या है? जे डैश टी. तो क्या बोलते हैं इसको? जेट बोलते हैं. इसमें क्या फिल हो जाएगा? ई. तो स्पेलिंग बन जाएगी जे ई टी, जेट. ओके, फिर नेक्स्ट देखिए कौन सा कलर है ये? रेड कलर. तो रेड कलर की स्पेलिंग क्या होती है? आर. इसमें देखिए यहाँ दिया हुआ आर ब्लैंक है फिर डी. तो कौन सा मिस वोवल मिस हुआ है? ई. तो हम यहाँ लिख देंगे ई. और स्पेलिंग हमारी कंप्लीट हो जाएगी रेड कलर की, आर ई डी, रेड. ओके, फिर नेक्स्ट देखिए कौन सा नंबर है ये तो सब पता है आपको? 10. और 10 की स्पेलिंग अभी मैंने आपको करवाई नहीं है बेटा, करवा दूंगी. 10 की स्पेलिंग क्या होती है? देखिए यहाँ नीचे क्या दिया हुआ है? टी डैश एल फिर एन. तो 10 की स्पेलिंग होती है टी ई एन, 10. तो यहाँ ई फिल करेंगे, टी ई एन, 10. ओके, फिर नेक्स्ट देखिए वेट. जो गीला होता है, कोई कपड़ा हो चाहे कुछ, उसको हम बोलते हैं गीला है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? वेट. तो डब्ल्यू डैश टी. तो यहाँ क्या आएगा? ई. तो स्पेलिंग क्या बन जाएगी? डब्ल्यू ई टी, वेट. ओके, फिर नेक्स्ट देखिए क्या है ये? मधुमक्खी. तो मधुमक्खी को हम क्या बोलते हैं? मक्खी को क्या बोलते हैं? बी. तो बी. ई साउंड आ रहा है तो पता चल जाएगा आपको इसमें क्या होगा? बी डैश डैश है, तो बी ई ई बी, बी डबल ई बोल सकते हो आप, है ना? बी ई ई बी. फिर लास्ट में देखिए किसकी पिक है? इसको क्या बोलते हैं? किसी चीज को जब हम हैंग करते हैं, आपकी वॉल में लगी हुई होती है, उसको क्या बोलते हैं? खूंटी बोलते हैं. इंग्लिश में उसको बोलते हैं पेग. और इसकी स्पेलिंग होती है, इसमें दी हुआ है पी डैश जी. तो इस पर स्पेलिंग कंप्लीट करेंगे, यहाँ क्या आएगा? ए. तो हम लिखेंगे पी ई जी, पेग. ओके, इस टाइप से ये आपको एक्सरसाइज कंप्लीट करनी है बेटा. और नेक्स्ट वीडियो में इसकी जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है सर्किल द करेक्ट नेम ऑफ द पिक्चर
कंप्लीट करवा दूंगी, तब तक आप ये कंप्लीट कीजिए, फिर मुझे इसकी पिक सेंड कीजिए। ओके स्टूडेंट्स, स्टे होम, स्टे सेफ एंड थैंक यू।